अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। आज सुबह से ही हमारी एनी को जो है, हमारी बिल्ली को जो है ना पेन हो रहे थे और मुझे जो जाना था कि अस्पताल में कान दिखवाने के लिए, तो मैं शुरू की वीडियो नहीं बना पाई हूँ और ये मैं बना रही हूँ। जब मैं अस्पताल से लौट आई थी करीबन 1 बजे, तभी मैंने ये वीडियो बनाना स्टार्ट किया और इसके जब तक ना मैं आई जब तक एक बच्चा हो चुका था। फिर उसके बाद मैं दूसरा हुआ और फिर तीसरा हुआ। हमारी यानी ने सिर्फ 3 ही बच्चे दिए हैं। और क्या कहते हैं, इसके जो फर्स्ट बार इसने जो डिलीवरी की थी, जो इसके बच्चे हुए थे फर्स्ट बार की, वो तीनों 3 दिए थे उसने पिछली बार भी, और तीनों ही मर गए थे इसके। पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो गई थी, क्या नहीं हुई थी, पता नहीं मुझे, बट उसके तीनों बच्चे जो है ना मर चुके थे। अभी ये फिर से दे रही है बच्चे और माशाल्लाह इंशाल्लाह बहुत अच्छे से इनकी केयर करेंगे और ये अच्छे से रहें और जी सकें, ऐसी इसको मतलब केयर देंगे। अभी इसके पेन हो रहा है, एक और बच्चा डिलीवर करने वाली है और इसके बाद फिर नहीं करेगी। आप लोग देखना, हम लोगों को बहुत सारी उम्मीद थी हमारी यानी से बच्चे होंगे। हम लोग बहुत ज़्यादा खुश हो रहे थे, इसके बच्चे होंगे, खिलाएंगी। और इसके सारे बच्चे बुक हैं, कहीं कोई ले रहा है मोहल्ले में ही। देखिए कितना पेन होता है यार, सच में, चाहे जानवर हो चाहे इंसान हो, प्रॉब्लम तो उतनी ही होती है। मुझसे बोल रही थी आओ मेरे सर पे हाथ फेरो, मैं इसके सर पे हाथ फेर रही थी, म्याऊं म्याऊं करके बुला रही थी, इधर आओ इधर आओ। और मुझे जो है ना सुबह खाना बनाना था, तो इसलिए मैं नहीं देख पाई इसको। खाने पीने को दे रही थी इसको, तो ये इसलिए नहीं खा रही थी क्योंकि इसके लीवर पेन स्टार्ट हो गए थे ना, इसलिए। और फिर मैं चली गई, तो भी माशाल्लाह इसने 2 इतनी खूबसूरत, एक तो इसके जैसा ही है और एक थोड़ा काला है और एक इससे थोड़ा ज़्यादा काला है। मतलब ये 2 बच्चे ऐनी के जैसे हैं, इसके जैसे, और एक डार्क काला है। और माशाल्लाह बहुत अच्छे बच्चे दिए हैं इसने। अभी एक और डिलीवर करने वाली है, इसको बहुत ज़्यादा पेन में है। अल्लाह सबको जो है ना हिम्मत दे, आराम से, मतलब बहुत परेशान रहती है हमारी यानी। पेट हो गया था उसका इतना बड़ा, इसमें खाने में प्रॉब्लम, पीने में प्रॉब्लम, सोने में प्रॉब्लम, उसको मतलब हर एक चीज़ में हो रही थी। अभी ये है ना, ये रिलैक्स हो जाएगी। देखते हैं अभी आप लोग, ये एक और बच्चा देगी।
करें, बहुत सारी अच्छे इसके बच्चे अच्छे से रहें और जो है ना जी जाएं इसके बच्चे। बस यही उम्मीद है, हम बहुत ज़्यादा केयर करेंगे इसकी। और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आप लोग एनी की वीडियो चाहते हैं और डालूँ मैं, इसके बच्चे बड़े हो जाएं जब, तो आप लोग कमेंट करें, मैं एक और वीडियो डाल दूँगी इसके जब बच्चे बड़े हो जाएंगे। और वैसे भी आप नहीं भी करेंगे तो फिर भी मैं डालूँगी। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और दुआओं में याद रखना और हमारी एनी के लिए ज़रूर और इसके बच्चों के लिए दुआ करना कि वो तीनों चारों ही महफूज रहें। बस इनके लिए यही दुआ करना है। मैं इनको फ़ीड कराने की कोशिश कर रही थी, लेकिन माशाल्लाह बच्चों को खुद आती है फ़ीड।